तो आज हम आए हैं दिल्ली के एयरफोर्स म्यूजियम, ये जानने के लिए कि क्या आपको यहाँ आना चाहिए या नहीं। ये एयरफोर्स म्यूजियम 1967 में स्टैब्लिश हुआ था और यहाँ प्रिजर्व्ड है 1962 से लेकर अब तक की सारी ग्लोरियस हिस्ट्रीज। फिर चाहे हम बात करें 1965 की वॉर की या कारगिल वॉर की, यहाँ सारे मेडल्स, यूनिफॉर्म्स और वेपन्स मौजूद हैं जो उन वॉर्स में यूज हुए थे। उस टाइम के रियल वॉर में यूज हुए फाइटर एयरक्राफ्ट जैसे MiG-21, MiG-27, हंटर, ये सारे मौजूद हैं। और यहाँ आपको पाकिस्तान के वो एयरक्राफ्ट्स एंड टैंक्स भी देखने को मिलेंगे जिन्हें या तो वो छोड़कर भाग गए थे या फिर इंडियन आर्मी ने कैप्चर कर लिया था। एंड ऑनेस्टली अगर आपको हिस्ट्री में जरा भी इंटरेस्ट है तो ये जगह आपके लिए परफेक्ट है।